काली खांसी बच्चों को उम्र के किस हिस्से में होती है? क्या ये नौजवानों को भी हो सकती है? इसकी मुकम्मल अलामात और इलाज जानिए इस वीडियो के अंदर। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं हर्बलिस्ट मोहम्मद सज्जाद और आप देख रहे हैं लाइफ हर्बल क्लिनिक। काली खांसी एक परेशान कर देने वाली बीमारी है। इंग्लिश के अंदर इसे व्हूपिंग कफ और उर्दू के अंदर इसे काली खांसी कहा जाता है। ये मुतअद्दी मर्ज है और वबा की शक्ल में फैलती है। ये 2 साल के बच्चों से लेकर 8 साल तक के बच्चों को हो सकती है और अक्सर 1 से 2% नौजवान भी इसकी लपेट में आ जाते हैं। इसकी शिद्दत और बेचैनी मरीज को अधमुआ कर देती है। इस खांसी के दौरान बच्चे के मुंह से चीख जैसी आवाज निकलती है और अक्सर खसरा की बीमारी के बाद ये खांसी बच्चों को हो जाती है। खांसते वक्त बच्चे का चेहरा सुर्ख और नीलगुन हो जाता है। इस खांसी के दौरान बच्चे के गले से एक चीख जैसी आवाज निकलती है और अमूमन कैब में बलगम और पानी खारिज होता है। खांसी के दौरे के वक्त बच्चे की गर्दन और चेहरा फूल जाता है। इनमें अकड़ाव और इंठन पैदा हो जाती है। बार बार कह करने की वजह से बच्चे की हालत बिगड़ने लगती है। बात करते वक्त सांस फूलने लगती है और इससे बच्चा जिद्दी भी हो जाता है। इस मर्ज में हलक और सांस की नालियों में मुतवातर खराश की वजह से सूजन हो जाती है और अक्सर बच्चों के कान भी सूजे हुए महसूस होते हैं। नमूनिया और खसरे के हमले के बाद अमूमन 5% बच्चे काली खांसी की लपेट में आ जाते हैं। इसी तरह 10% बच्चे सेहतयाब होने के बाद भी दोबारा काली खांसी के हमले का शिकार हो सकते हैं। 80% बच्चे अमूमन 6 हफ्ते के अंदर सेहतयाब हो जाते हैं। काली खांसी अगर 1 माह तक जारी रहे तो इससे यह खतरा होता है कि यह दूसरे सेहतमंद बच्चों को भी लग सकती है। इसीलिए बीमारी के दौरान बीमार बच्चे को दूसरे सेहतमंद बच्चों से अलग रखना चाहिए। याद रखिए कि अगर इसका पूरी तरह से इलाज ना किया जाए तो बाज़ बच्चे सेल और नमूनिया का शिकार भी हो सकते हैं। इस मर्ज का मुस्तकिल मिजाजी से इलाज जरूरी है। कुछ भी हो, अगर थोड़ी सी एहतियात और मुस्तकिल मिजाजी दिखाई जाए तो बहुत जल्द इस मर्ज पर काबू पाया जा सकता है। खास तौर पर वबा की सूरत में तंदुरुस्त बच्चों को एक महफूज मुकाम पर रखना चाहिए। मैंने इस चैनल के शुरू में एक वीडियो बनाई थी जिसमें खांसी का एक नुस्खा भी बताया था। वो नुस्खा भी खांसी के लिए निहायत मुजर्रब है। इसके अलावा बरगे गाउजमान और मलट्ठी आधा तोला लेकर पाव पानी के अंदर अगर उसे 3 जोश दिए जाएं और इससे 1 चम्मच बच्चे को हर 15 मिनट बाद पिलाया जाए तो इससे भी इंशाअल्लाह ताला मरीज बहुत जल्द सेहतयाब हो जाएगा। उम्मीद है कि आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। हमारी वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मुझे इजाज़त दीजिए। खुदा हाफिज।